ऐसा लगता है कि ठंडी के मौसम में जो सर्दी खांसी होती है वो आपको ठंड के चलते लगती है। जब आपको सर्दी होती है तब आपकी माँ आपको जरूर ठंडे पानी पीने से रोकती होगी और बाल भिगाने से मना करती होगी। आप आइसक्रीम इसलिए नहीं खाते क्योंकि आपका गला खराब है, पर ये सब बिल्कुल बिल्कुल झूठ बातें हैं। असल में वो सर्दी खांसी और ठंडा, इन दोनों का आपस में दूर दूर तक कोई कनेक्शन यानी दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है। सर्दी खांसी एक वायरल इंफेक्शियस डिजीज है, मतलब वो एक वायरस के चलते आपको लगता है जो आपके आसपास मौजूद लोग फैलाते हैं छींकने और खांसने के जरिए। जब वो वायरस दूसरों से आपके अंदर चली जाती है ना, तब आपको सर्दी खांसी होती है, ना कि जस्ट इसलिए क्योंकि आप ठंडा पानी पी रहे हैं। आप ठंड के समय में जैकेट पहनो या ना पहनो, उससे आपके शरीर को कोई फर्क नहीं पड़ता। मतलब ये जरूरी नहीं है कि अगर आप जैकेट नहीं पहनोगे तो आपको ठंड लग जाएगी, या फिर 4-5 जैकेट एक साथ पहन लोगे तो आप सर्दी से बच जाओगे। असल में अगर कहीं से भी आपको वायरस लग गई तो सर्दी आपको हो ही जाएगी, चाहे आप जैकेट पहनो या ना पहनो।